सर्दी और खांसी 5 साल तक के बच्चों में सबसे आम लक्षण है। आइए अभय शुंठी चूर्ण बनाएं जो 2 से 5 साल के बच्चों के लिए सर्दी और खांसी से तुरंत राहत पाने का एक घरेलू उपाय है। यह सामग्री है। हरित की या हरड़ एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो त्रिफला चूर्ण का एक हिस्सा है। हरित की को औषधियों का राजा के रूप में भी जाना जाता है और यह उल्लेखनीय स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है, जैसे कि यह बालों को झड़ने से रोकता है और रुसी को दूर करता है, कब्ज में सहायक, खांसी और सर्दी को रोकता है, मुहासे और अल्सर को दूर करता है, प्रतिकार शक्ति को बढ़ावा देता है, मधुमेह को रोकता है और वजन घटाने में भी मदद करता है। हरित की को सभी प्रकार की श्वसन समस्याओं के लिए अंतिम उपाय माना जाता है। शुंठी या फिर सूखी अदरक एक आम मसाला है जिसका उपयोग दुनिया भर में किया जाता है, चाहे भोजन के लिए या लोक औषधि के रूप में। शुंठी का उपयोग एंटीऑक्सीडेंट के रूप में किया जा सकता है। इसका उपयोग खांसी, जीवाणु संक्रमण, पेट संबंधी विकारों और सिर दर्द के खिलाफ किया जा सकता है। यह हृदय प्रणाली में सुधार करता है, श्वसन प्रणाली को दुरुस्त रखता है, भूख बढ़ाता है, पाचन में सहायता करता है और एक विषहरण एजेंट के रूप में भी काम करता है। शहद मीठा, चिपचिपा, तरल भोजन गहरे सुनहरे रंग का होता है। शहद विभिन्न प्रकार के विटामिन और आवश्यक खनिज, एंटीऑक्सीडेंट और अमीनो एसिड से भरपूर है। शहद खाना ऊर्जा बढ़ाने का एक प्राकृतिक तरीका है। चलिए अभय शुंठी चूर्ण तैयार करते हैं। लगने वाली सामग्री है हरित की पाउडर आधा चम्मच या 3 ग्राम, शुंठी पाउडर 1/4 चम्मच या 1 ग्राम, शहद 1 चम्मच या 5 ml। सबसे पहले हम हरित की पाउडर लेंगे। इस हरित की पाउडर में हम शुंठी पाउडर डालेंगे। इस मिश्रण को गाढ़ा पेस्ट बनाने के लिए 5 ml शहद मिलाएंगे। मिश्रण इस प्रकार दिखना चाहिए। इस मिश्रण को हम 12 घंटे सामान्य तापमान पर रख सकते हैं और बच्चों को 3 बार मिश्रण चाटने दें।